हेलो गाइस, तो कुछ महीने पहले मैंने इन दोनों सबवूफर या बूफर को बाई किया था। तब से ये मेरे पास पड़ा है। तो मैं सोच रहा हूँ कि इन दोनों का क्या किया जाए। तो तभी मेरे दिमाग में एक बढ़िया आइडिया आया। तो गाइस, वो आइडिया ये है कि इन दोनों स्पीकर को इसमें लगाते हैं। अभी पता नहीं फिट हो पाएगा कि नहीं, मैं दिखा देता हूँ आपको। ये फिट तो होना चाहिए गाइस, 4 इंची का है। तो अगर फिट हो गया तो बढ़िया काम होगा गाइस, क्योंकि इनका परफॉर्मेंस फुल रेंज पे थोड़ा सा ठीक आता है। तो पता नहीं फिट होगा कि नहीं, और अगर गाइस फिट नहीं भी हुआ तो ये जो AP55 लगा हुआ है, AP55, हाँ सही बोला मैंने। तो अगर फिट नहीं भी हुआ तब भी जो ये वाला AP55 है, इसके साथ इन दोनों का साउंड क्वालिटी कैसा आता है वो आपको मैं चेक करा दूंगा। तो गाइस, ये यहाँ पे मैं ला चुका हूँ इसको। अभी इसको जो है खोलने का जो प्रक्रिया होती है उसको शुरू करते हैं। तो स्क्रूड्राइवर कहाँ है मेरा? तो गाइस, यहाँ पे 4 नट है, सॉरी स्क्रू है, इनको खोल लेते हैं। तो गाइस, ये खुल चुका है। तो गाइस, इसको खोल दिया है। तो स्पीकर यहाँ पे देख सकते हो। तो मुझे लगता है गाइस, शायद हमारे जो बड़े वाले बूफर है वो इसमें लग जाएंगे। तो चलिए देखते हैं। पहले मैं इसको निकाल लेता हूँ यहाँ से। तो गाइस, अब देखते हैं कि लगता है कि नहीं। ये मैं आपको एक बार फिर दिखा दे रहा हूँ, ये देखिए। वैसे साइज दोनों का सेम है। अभी देखते हैं गाइस। भाई साहब, तो गाइस ये बैठ तो गया, लेकिन प्रॉपर जो कहते हैं कि स्नगल फिट, तो वो तो नहीं हो पाएगा। क्योंकि ये जो है इसका ये सराउंडिंग ये सॉफ्ट फोम का लगा हुआ है, लेकिन इसमें जो है ये सराउंडिंग हार्ड प्लास्टिक का है। और यहाँ पे अगर मैं दिखाऊं तो ये देख सकते हो आप, यहाँ पे ग्रुप टाइप का बना हुआ है। तो ये वाला जो है, ये वाला सराउंडिंग, ये वाला, तो ये जो है प्रॉपर ग्रुप के अंदर घुस जा रहा है। देख सकते हो एकदम प्रॉपर फिट हो गया। लेकिन इसका जो है ये हार्ड प्लास्टिक का है, तो ये तो अंदर नहीं जाएगा। देख सकते हो। तो थोड़ा बहुत गैप रह जाएगा गाइस, साइड में से गैप। ये वैसे बैठ तो गया, लेकिन जो स्नगल फिट होता है वो नहीं हो पाएगा। एक स्क्रू लग गया, बाकी 3 लगाते हैं। तो गाइस, कनेक्शन कंप्लीट हो चुका है, देख सकते हो। और यहाँ पे टेपिंग करना बाकी है। तो मैं पूरा गाइस इसको लगा देता हूँ। उसके बाद इसका एक साउंड टेस्ट करते हैं बढ़िया से। तो गाइस, ये कंप्लीट हो चुका है, मतलब पूरा लगा दिया है मैंने सब कुछ।
तो चलिए गाइस, आप लोग हेडफोन लगा लीजिए ताकि जो भी मैं यहाँ पे साउंड टेस्ट करूँ वो आप वहाँ बैठ के सुन सको। मैंने कनेक्ट कर लिया है ये मोबाइल। सनोज कुमार निराला, डीजे सनोज कुमार। इनको लगता है कि ये सब रोना फर्जी कदे डेनो कदे शिना अजना ना है फर्स्ट क्लास अपन गई देगा भले क्या रही है फिर तू जदों तो योदे मेरे ऊपर वाले का इशारा है, ये उधर हर बंदे की औकात नहीं है। सीखा जेल में तो जादू यो बंगाल आला, जाने सारे है जाने कल्ले कल्ले शाते तहिया भास आज की रात को समझ जोनी भाई ने चडोलिका जवान तो जल मुझ के दम। तो गाइस, ये था इसका साउंड टेस्ट। तो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर क्वालिटी की बात करें तो अभी जो है साउंड थोड़ी हैवी हो गई है बेस की वजह से। तो बेस पहले से थोड़ी बढ़ गई है, इन्हेंस हो गई है इन बूफर्स की वजह से। तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।